दोस्तों, स्ट्रेंज फैक्ट्स में आपका स्वागत है। दुनिया में ऐसी कई सारी पैरानॉर्मल घटनाएं होती रहती हैं जिसे सुनकर शायद आपको विश्वास ना हो। आज मैं आपके लिए एक ऐसी रहस्यमयी घटना लेकर के आया हूं जो आज तक लोगों के लिए रहस्य बनी हुई है। ये साल 1911 की बात है, जिसमें 106 लोगों को ले जा रही एक ट्रेन सुरंग में घुसते ही रहस्यमयी तरीके से गायब हो गई थी। इस ट्रेन का आज तक पता नहीं चल पाया है कि वो आखिर कहां गई। ये चौंकाने वाली घटना रोम की है। दरअसल जेनेटी नाम की एक ट्रेन साल 1911 में रोमन स्टेशन से रवाना हुई थी। इस बीच ट्रेन को एक सुरंग से होकर गुजरना था, लेकिन यह ट्रेन जैसे ही सुरंग में घुसी वो अचानक गायब हो गई। इस दौरान ट्रेन की काफी खोजबीन की गई, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चल पाया। हालांकि बाद में उसी ट्रेन में सवार 2 लोग सुरंग के बाहर मिले थे। इस दौरान उन्होंने एक ऐसी चौंका देने वाली बात बताई कि सभी सन्न रह गए थे। उनका कहना था कि जैसे ही ट्रेन सुरंग के पास आई, वहां से एक रहस्यमय धुआं निकल रहा था, जिसको देखकर वो दोनों काफी घबरा गए और ट्रेन से कूद गए। इसके बाद ट्रेन सुरंग में घुसी और वो वापस कभी नहीं निकली। इस रहस्यमय घटना के बारे में कहा जाता है कि यह ट्रेन अपने समय से 71 साल पीछे यानी कि भूतकाल में चली गई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यह ट्रेन सन 1840 में मैक्सिको में पहुंच गई थी। इस कारण इसे भूतिया ट्रेन भी कहा जाता है। मैक्सिको के एक डॉक्टर ने दावा किया था कि वो जिस हॉस्पिटल में काम करती है वहां रहस्यमय तरीके से 104 लोगों को एडमिट कराया गया था, लेकिन वो सारे के सारे पागल हो गए थे। हालांकि वो इतना जरूर बता पा रहे थे कि वो ट्रेन से यहाँ तक आए हैं, लेकिन सबसे हैरानी की बात ये थी कि उस समय कोई भी ऐसी ट्रेन नहीं बनी थी जो रोम से सीधे मैक्सिको जाए। हैरान करने वाली एक बात और थी कि इन लोगों के मैक्सिको आने का कोई रिकॉर्ड भी मौजूद नहीं था। ये अजीबोगरीब घटना आज तक पूरी दुनिया के लिए रहस्य ही बनी हुई है, लेकिन उससे भी बड़ा रहस्य ये है कि इटली, रूस, जर्मनी और रोमानिया के कई हिस्सों में इस ट्रेन को देखे जाने का दावा किया जा चुका है। हर बार जिस ट्रेन को देखे जाने का लोगों ने जिक्र किया वो ठीक वैसी ही थी जैसी ट्रेन 1911 में गायब हो गई थी। दोस्तों, आपकी इस रहस्यमयी घटना के बारे में क्या ख्याल है, नीचे कमेंट करके बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, और अगर आपको ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स जानने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल प्रेस करें।